हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गार्डन टिप्स। आई एम मीता बिश्नोई। आज मैं आपको अपना गार्डन बारिशों में दिखा रही हूँ कि ये बारिश में कैसा लगता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरी हैंगिंग बास्केट इंच प्लांट की कैसे डांस कर रही है बारिश में। ये लॉन पूरी गीली हो गई, सब पेड़ लहलहा रहे हैं एकदम ग्रीन। ये मई 15 तारीख के करीब है और बारिश देखिए, खूब जोर से बारिश हो रही है। सब प्लांट्स कितने खुश हैं। कितनी बारिश हो रही है, यहाँ पर भी दिखाती हूँ कितनी बारिश हो रही है। इतनी बारिश, इतनी बारिश। चलिए पकौड़े खाते हैं और चाय पीते हैं। दोनों हैंगिंग पॉट्स में से बारिश का पानी बह रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये बारिश का गार्डन में ये व्यू अच्छा लगा तो आप ये वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।